हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। वेलकम टू श्वेता क्रिएटिव कॉर्नर। मैं श्वेता। फ्रेंड्स, आज एक नई सब्जी और एक रेसिपी आप कह सकते हैं लेकर के आई हूँ। फ्रेंड्स, अदरक तो हम सभी के घरों में सर्दियों में आती है और सर्दियों में कुछ अलग सा खाने को मन करता है। अदरक की हमने चाय तो पी है, लेकिन आपने कभी अदरक की सब्जी नहीं खाई होगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नई सब्जी लेकर आई हूँ जिसे हम पंजाब में चुटकी सब्जी के नाम से जानते हैं। पंजाब में फ्रेंड्स ये सब्जी बहुत ज़्यादा बनती है। यहाँ का मुझे नहीं मालूम, पर यहाँ मैं ये सब्जी आपको बनाना सिखाऊंगी। तो फ्रेंड, ये अदरक की सब्जी कैसे बनती है, बहुत आसान तरीके से घर के बेसिक मसाले से आज मैं आपको अदरक की सब्जी बनाना बताऊंगी। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसे आप पूड़ी पराठे के संग बना के खा सकते हैं। जब आपके घर में कभी कुछ ना हो और बोर हो रहे हो, दाल बनाने का मन ना करे, तो आप अदरक की सब्जी बनाइए, बहुत टेस्टी लगती है। दोनों तरीके से बनती है फ्रेंड्स, ड्राई सूखी भी बनती है, बिना ग्रेवी की भी बनती है, पर मैं ग्रेवी वाली आज अदरक की सब्जी बनाना आपको बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये अदरक ले लिए फ्रेंड्स, इसको धोकर अच्छी तरीके से छील लेंगे। मैंने अदरक को फ्रेंड्स अच्छी तरीके से धो करके छील लिया है। अब आप चाहें तो इसको कद्दूकस कर लीजिए या फिर इसको खल्लड़ में कुचल लीजिए। इसको मैं इस तरीके से फ्रेंड कद्दूकस कर लूँगी अदरक को। ये देखिए, अगर आपके पास खल्लड़ है या सिल है तो आप उस पर भी इसको कर सकते हैं। इसको थोड़ा महीन ही रखा जाता है इस तरीके से। ये अदरक हमने कद्दूकस कर ली है। ये देखिए, इस तरीके से आपको अदरक को कद्दूकस करना है। कढ़ाई चढ़ा दी है मैंने। इसमें अब हम ऑयल ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा सा ही ऑयल डलेगा फ्रेंड, ज़्यादा ऑयल नहीं लगेगा, नहीं तो सब्ज़ी में ज़्यादा ऑयलिंग की वजह से फिर सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी। गैस ऑन कर दी है मैंने। ऐसे तेल को गरम होने देंगे अच्छे से। हमारा तेल अच्छे से गरम हो गया है। अब इसमें हम ज़ीरा ऐड करेंगे और ज़ीरा अच्छे से चटकने देंगे। आप इसको देसी घी में भी बना सकते हैं। ये सब्ज़ी देसी घी में भी बनती है तो बहुत टेस्टी लगती है। थोड़ा सा ज़ीरा इसमें मैं और ऐड करूँगी। उसके बाद आप इसमें ग्रीन चिलीज़ डालिए, हरी मिर्ची डालिए। स्किप कर सकते हैं, अगर नहीं खाई जाती है घर में तो आप स्किप भी कर सकते हैं। दोनों को अच्छे से गरम होने देंगे, अच्छे से सौटे करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। अच्छे से सौटे करेंगे। टमाटर अच्छे से पक गए हैं। इसको और अच्छे से गलाने के लिए इसमें हम सबसे पहले बेसिक मसालों में नमक ऐड करेंगे। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद गरम मसाला, थोड़ा सा भुना ज़ीरा, अगर आप डालना चाहें तो, स्किप करना चाहें स्किप कर सकते हैं, और हल्दी पाउडर ये आप ऐड कर दीजिए इसमें। अच्छे से मिला लीजिए। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये नीचे से थोड़ा लग रहा है, लगे ना। और अब हम इसमें अपनी कद्दूकस करी हुई, ग्रेट करी हुई जिंजर अदरक डालेंगे। को टमाटर के संग अब हम अच्छे से भूनेंगे ताकि अदरक का कच्चापन निकल जाए। ठीक है, अदरक को भुनेंगे। थोड़ा सा इसमें कलर के लिए फ्रेंड्स कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। ये भी ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो नहीं भी डालें, स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन आप एक चीज़ देखिए, जैसे ही मैंने सब्ज़ी में कश्मीरी लाल मिर्च डाला, एकदम से कलर आ गया। और अब देखिए अदरक भी भुन गई है। ये देखिए, क्योंकि सब्ज़ी ने क्या है, ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है।
थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि ये हमको सूखी सब्ज़ी नहीं बनानी है, हमको हल्की सी इसमें ग्रेवी रखनी है। ऑलमोस्ट सब्ज़ी हमारी अदरक की बनके तैयार है। इसी में और थोड़ा सा भूनेंगे, थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। पानी ऐड करेंगे फ्रेंड्स और इसको 2-3 खौल आने तक वेट करेंगे। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आ रहा है, कितनी बढ़िया अदरक की सब्ज़ी बनके हमारी रेडी होने वाली है। थोड़ा सा वेट और करेंगे और अदरक अच्छे से मिक्स हो जाए और गल जाए और पानी में 1-2 खौल आने देंगे। तब तक हम इसको कवर करके रख देंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी में अच्छे से 2-3 खौल आ गए हैं और अदरक भी ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो गई है। एकदम थिक ग्रेवी बनी है, ये देखिए। तो ऑलमोस्ट हमारी अदरक की सब्ज़ी फ्रेंड्स तैयार हो गई है। अब आता है गार्निश करने का नंबर, जिसको हम हरे धनिए से गार्निश करेंगे। तो चलिए इसे गार्निश करते हैं। गैस नीचे से फ्रेंड ऑफ करेंगे। बस इतना ही, चाहे तो आप इससे ज़्यादा ग्रेवी रख सकते हैं, पर मेरे को इतनी ही ग्रेवी पसंद है अदरक की सब्ज़ी में। देखिए हरे पत्ते की धनिए से इसको गार्निश करेंगे और बन के तैयार हो गई हमारी अदरक की सब्ज़ी। अब इसे सर्व करते हैं। अभी हमने इसे गार्निश किया था, अब सर्विंग टाइम है। तो फ्रेंड्स ये बन के तैयार हुई हमारी अदरक की यानी चिट की सब्ज़ी। चिट के नाम से यहाँ ऐसे कोई नहीं जानता, पर मैं आपको बता रही हूँ कि पंजाब में इसको चिट के नाम से जाना जाता है, चिट की सब्ज़ी या अदरक की सब्ज़ी। रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपके भी अपने कोई व्यूज़ हैं तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइए। इसके संग ये हरी मिर्चें तो बहुत ही इसके स्वाद को बढ़ाएंगी। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसको हरी मिर्च के संग गार्निश किया है। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।